नमस्कार, जय धन्वंतरी। मैं डॉक्टर सुचित्रा। स्वागत है आप सभी का। और क्या आपके कानों में अक्सर आवाजें आती रहती है? घंटियों की आवाज सुनाई देती है, हवा के चलने की आवाज सुनाई देती है, या फिर कुछ भी अलग से चीज बजने की आवाज अक्सर सुनाई देती रहती है? यह समस्या है वो मुख्य रूप से क्या है कि वात दोष की इम्बैलेंस के कारण होती है। हमारे शरीर में वात, पित्त, कफ 3 दोष होते हैं। अगर वह साम्यावस्था में रहते हैं तो हमें किसी तरह का कोई भी रोग नहीं होता, और जब वह थोड़े भी ऊपर नीचे हो जाते हैं तो कुछ न किसी तरह की समस्या का सामना हमें करना पड़ता है। अगर आपको इस समस्या के अलावा भी दूसरी समस्याएं हैं तो यह उनके भी एक साइड इफेक्ट के रूप में या उनके भी दूसरे अदर सिम्टम के सेकेंडरी सिम्टम के रूप में हमें देखने को मिलता है। जैसे कि अगर आप में बीपी की समस्या रहती है, किसी मानसिक रोग से ग्रसित है, अगर आप चिंता में है, अवसाद में यानी स्ट्रेस में है, डिप्रेशन में है, एंजाइटी होती है, और अगर आप में खून की कमी है, हीमोग्लोबिन आपका कम है, तो भी आपको कानों में आवाज सुनने की समस्या हो सकती है। तो आयुर्वेद में क्या है कि एक पूरा इसका स्टेप बाय स्टेप एक पूरा सिस्टम है, 2-3 स्टेप है इसके। अगर हम वो सबको फॉलो करते हैं तो हमें 20 से 30 दिन के अंदर हमें जो यह समस्या है उसका समाधान हो जाएगा, यह समस्या दूर हो जाएगी। तो अगर आपके किसी सेकेंडरी सिम्टम के रूप में यह है, देन की मुख्य रूप से कोई और समस्या है, तो आप एक बार डॉक्टर या वैद्य की कंसल्ट जरूर करें, उनकी सलाह जरूर लें। तो अगर आपकी यह ओनली वात दोष के इम्बैलेंस की वजह से यह समस्या हो गई है तो उसमें आपको क्या स्टेप फॉलो करने हैं, आइए बात करते हैं। तो इसमें सबसे पहला स्टेप होता है नश्य। नश्य होता है कि नाक के द्वारा हम किसी भी औषधि को, तेल को, घी को या फिर रस को, जैसे भी मतलब चूर्ण भी होता है, धुआं भी होता है, तो ये सारी चीजें औषधि जो है वो हमारे शरीर में लेते हैं तो वह नश्य होता है। तो इसमें आपको क्या तेल का या घी का नश्य लेना है। और वो तेल और घी कौन से होने चाहिए? या तो आप ले मालकाग्नि का तेल यानी कि ज्योतिषमती का तेल, या ब्राह्मी का घृत ले सकते हैं, ब्राह्मी घी आता है वह ले सकते हैं, या फिर इसके बाद आप इंद्रिय वर्धक तेल ले सकते हैं। इन तीनों में से कोई भी आप जो भी अवेलेबल हो, घी या तेल जो भी आप ले लीजिए। ये तेल या घृत इनको क्या है कि आपको सुबह शाम दोनों टाइम 4-4 बूंद प्रत्येक नासा छिद्र यानी कि प्रत्येक नोस्ट्रिल में, इसमें 4 बूंद, इसमें 4 बूंद, दोनों में 4-4 बूंद डाल के इनको आप प्रयोग करना है सुबह शाम 7 दिन तक। ठीक है। और दूसरा स्टेप है कर्ण पूरण यानी कि कान में तेल डालना। तो उसमें क्या है कि आपको 14 दिन तक यह फॉलो करना है। तो उसमें क्या है कि 7 दिन और 7 दिन यानी कि 2 तरह के हमें तेल का प्रयोग करना है। पहले 7 दिन एक तेल का प्रयोग, दूसरे 7 दिन में एक तेल का प्रयोग। तो उसमें ये 4-4 बूंदी दोनों कानों में डालना है। तो उसमें जो पहला तेल है वह कौन सा है? वह है बिलवादी तेल। ठीक है। इसका भी हमें 7 दिन तक दोनों कानों में 2 टाइम 4-4 बूंद डालना है। फिर आगे आने वाले जो 7 दिन होते हैं उसमें हमें हिंगवादी तेल लेना है। 7 दिन तक 4-4 बूंद दोनों कानों में 2 टाइम तक। ठीक है। यही प्रोसेस रहेगा। 14 दिन तक हमें ये कानों में तेल डालना है और 7 दिन तक हमें नश्य लेना है। इसके साथ साथ में आप जब भी हेयर ट्रीटमेंट शुरू करें, पहले दिन से ही नश्य और कर्णपूर्ण शुरू करें। उसके साथ में आपको एक गोली लेनी है। एक वटी आती है, सारीवादी वटी, यानी यह वटी है वह आपको सुबह शाम 2-2 गोलियां लेनी है खाने के बाद में। अगर आपके कानों में आवाज आने की समस्या ज्यादा है, अगर आपको लग रहा है कि यह थोड़ी एक्सेस प्रॉब्लम है, छोटी मोटी दिक्कत नहीं है, तो इसके लिए आपको क्या करना है कि आपको सारीवादी वटी जो आप सुबह शाम खाने के बाद 2-2 गोलियां ले रहे हैं उसके साथ में आपको एक कॉम्बिनेशन भी रेडी करना पड़ेगा। एक कॉम्बिनेशन भी लीजिए। तो उसमें क्या है, आपको योगेंद्र रस लेना है 60 मिलीग्राम। ठीक है। और वातकुलांत का रस ले लीजिए 60 मिलीग्राम। गिलोय सत्व ले लीजिए 250 मिलीग्राम। इन तीनों को मिला लीजिए और यह है एक टाइम की मात्रा है, एक टाइम की डोज है। और इस योग को आपको शहद के साथ में मिला के सुबह शाम चाटना है, उसका चाटन लेना है। और जब भी आप यह योग सुबह शाम खाने के बाद लें, उसके बाद में कम से कम एटलीस्ट आधे घंटे तक आप पानी नहीं पिए, उसके बाद में आप पानी पी सकते हैं। तो यही डोज आपको सुबह लेनी है और यही मात्रा में ये कॉम्बिनेशन बना के शाम को लेना है। यानी कि यह एक मात्रा है, यह आपको दिन में 2 बार लेनी है, सुबह शाम लेनी है, खाने के बाद में लेनी है। तो ऐसे आप देखेंगे कि 20 से 30 दिन में गारंटीड 100% आपकी इस चीज में आपको आराम मिल जाएगा। आपके कानों में आवाज आने वाली समस्या है वह दूर हो जाएगी। तो अगर आपको हमारी बताई हुई जानकारी पसंद आई तो आप प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, आगे से आगे शेयर करिए। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने पहले से चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उसके लिए, और आपने वीडियो को यहाँ तक देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।